बचपन में कौन कौन ऐसा होगा जिसे काढ़ा पीना पसंद होगा? मुझे लगता है शायद कोई भी नहीं। लेकिन जब भी थोड़ी सी भी खांसी जुकाम या सर्दी होती थी तो मम्मी की एक ही दवाई थी, वो है काढ़ा बनाओ और काढ़ा पिलाओ। और मुझे लगता है ये सारी ही मम्मियों की दवाई थी। और सारे बच्चों की एक ही प्रॉब्लम थी कि काढ़ा ना पीना पड़े। काढ़े के नाम से आधी बीमारी दूर भाग जाती थी। लेकिन फिर हम बड़े हो गए, अब हम खुद काढ़ा बनाते हैं और खुद पीते हैं, और हालात ये हैं कि लोगों को भी बताते हैं सर्दी जुकाम खांसी है काढ़ा बनाकर पी लो। क्या ही फ़ायदा इतने बड़ा होने का। बचपन में कम से कम काढ़ा बना हुआ तो मिलता था, अब तो बनाना भी पड़ता है और पीना भी पड़ता है। और अब हमारे ये हालात देखकर मम्मी की खुशी और हंसी दोनों का ठिकाना नहीं है। खुशी ये कि काढ़ा बनाकर पी रहे हैं बच्चे, और हंसी ये कि खुद बनाकर पी रहे हैं। बचपन में जब मम्मी देती थी तो नखरे बहुत थे। अब क्या करें, बचपन होता ही ऐसा है। अब बचपन तो वापस आ नहीं सकता, इसलिए आप भी इस गर्मा गर्म देसी काढ़े को बनाइए